अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूं आपके होस्ट रोज और आज आपको मैं अपने चैनल अरूज फूडी पर वेलकम कहती हूं। तो आज मैं आप लोगों के लेकर आई हूं हाउ टू फिक्स द रूबिक्स क्यूब। तो बहुत मज़े की होने वाली है ये वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, आपको समझ आ जाएगी कि रूबिक्स क्यूब को कैसे आप सॉल्व कर सकते हैं। तो रूबिक्स क्यूब को सॉल्व करने के लिए आपको सबसे पहले रूबिक्स क्यूब को ब्रेक करना होगा। तो अगर आपका अल्लाह ना करे आपका कभी रूबिक्स क्यूब ब्रेक हो जाए, आपको फिक्स करना हो, इन केस ऑफ एनी प्रॉब्लम रूबिक्स क्यूब को सॉल्व करना हो, आप मेरी वीडियो पे आएँ, मेरे चैनल पे आएँ, मेरे वीडियो को देखें सो दैट यू कैन अंडरस्टैंड एनीथिंग अबाउट यू रूबिक्स क्यूब। आपको सब कुछ समझाया जाएगा इस वीडियो में। तो सबसे पहले क्या किया है यहाँ वीडियो में, आप देख सकते हैं कि यहाँ रूबिक्स क्यूब को हमने ब्रेक कर लिया है। रूबिक्स क्यूब को ब्रेक करने के बाद इसका स्ट्रक्चर जो है वो अलहदा से हम रख देंगे। यहाँ मेरा बेटा जो है वो मुझे थोड़ा सा जो है ना वो डिस्टर्ब कर रहा था कि आपने मेरे रूबिक्स क्यूब को ब्रेक क्यों किया है, तो इसलिए आपको उसके भी हैंड्स नज़र आएंगे। सो इंजॉयड। अब यहाँ पर हम लोगों ने देख लिया कि रूबिक्स क्यूब के जितने भी पार्ट्स थे, जितने भी साइड्स थी, एजेस थी, वो अलहदा हो गई हैं। तो मेन स्ट्रक्चर जो है वो हमारे पास है। यहाँ पर हमने जो है ना वो कॉर्नर्स को सेपरेट कर लिया हुआ है और साइड्स को सेपरेट कर लिया हुआ है। तो आपके पास यहाँ टोटल कॉर्नर्स कितने होंगे व्यूअर्स? टोटल आपके पास 8 कॉर्नर्स होंगे। कितने कॉर्नर्स होंगे? 8 कॉर्नर्स होंगे। अच्छा, और आपके पास ये जो मेन स्ट्रक्चर मैंने आपको सामने रख दिया है 6 साइड्स वाला, तो आपके पास टोटल रूबिक्स क्यूब की 6 साइड्स होती हैं। और यहाँ पर आपके पास जो साइड्स के 6 एजेस होती हैं रूबिक्स क्यूब की, और आपके पास यहाँ पर जो रूबिक्स क्यूब के पार्ट्स हैं वो कितने हैं? ये टोटल 12 होंगे। तो दोनों को जब कंबाइन करेंगे तो दोनों कितने बन जाते हैं क्यूब्स? ये स्मॉल क्यूब्स हैं, कितने होंगे? 20 होंगे। 8 कॉर्नर्स एंड 12 साइड्स। अब इन सबको हमने कंबाइन कर लिया है और यहाँ पर हम रूबिक्स क्यूब को करने जा रहे हैं फिक्स फिक्स फिक्स। तो यहाँ पर व्यूवर्स मैंने आपको दिखा दिया है कि यहाँ पर हमारे पास जो रूबिक्स क्यूब की साइड्स थी, अगेन मैं आपको एक बात बताती चलूँ कि यहाँ हम रूबिक्स क्यूब की साइड्स को सेपरेट कर लेंगे। अच्छा, साइड्स का अंदाज़ा कैसे होगा? जो इसके नीचे है ना वो एक छोटी सी एज बनी हुई होगी, तो आपको साइड्स का भी अंदाज़ा हो जाएगा। अगर आपको ना पता चले तो आप काउंट कर लीजिएगा। जो जो क्यूब्स, मिनी क्यूब्स जो बने हुए हैं, जो 8 होंगे वो कॉर्नर्स हैं और जो 12 होंगे वो साइड्स हैं। 8 कॉर्नर्स एंड 12 साइड्स। तो यहाँ पर हमने कॉर्नर्स और साइड्स को सेपरेट कर लिया हुआ है और अब हम यहाँ पर ड्राइंग फिक्स करने जा रहे हैं रूबिक्स क्यूब को। तो गौर से देखिएगा वीडियो। अगर आप स्किप करेंगे तो आपके लिए थोड़ा डिफ़िकल्ट हो जाएगा। अच्छा, अब ब्लू और रेड हमने साइड पकड़नी है। साइड पकड़ें, ब्लू और रेड। साइड्स पे 2 कलर्स होते हैं, हमेशा साइड्स पे 2 कलर्स होते हैं। ब्लू रेड वाली साइड पकड़ी, लगा दी, फिक्स कर दी। यहाँ पर ऑरेंज एंड ब्लू वाली साइड पकड़ी और फिक्स कर दी। अब ब्लू एंड वाइट वाली साइड पकड़ी और फिक्स कर दी। तो यहाँ पर ब्लू एंड येलो वाली साइड पकड़ी और फिक्स कर दी। तो गाइस आप देख सकते हैं कि ये हमने यहाँ पर फिक्स करने के बाद हमारे पास एक प्रॉपर प्लस का साइन बन गया हुआ है। और फिर हमने टर्न कर लेना है और टर्न करके ऊपर उसके ऑपोजिट वाली डायरेक्शन में हम लोगों ने फिक्स करना शुरू करना है। तो यहाँ पर येलो एंड ग्रीन था, उसको फिक्स कर लिया। ग्रीन एंड वाइट है, इसको फिक्स कर दिया। इस मिनी क्यूब को फिक्स कर दिया। सो ग्रीन एंड ऑरेंज है, इसको फिक्स कर दिया। ग्रीन एंड रेड है, इसको फिक्स कर दिया। अब ये देख सकते हैं आप कि 2 अपोजिट साइड्स प्लस का साइन दे रही हैं। 2 अपोजिट साइड्स प्लस के साइन में आ गई हैं, पर 2 जो हैं वो नहीं आ रही है, तो उनको भी हम प्लस बना लेंगे। जैसे ये वाइट एंड रेड। अब आप देखिएगा, जब वाइट एंड रेड
मिन क्यूब्स फिक्स होंगे तो ये भी किस चीज़ का साइन देंगे, प्लस का ही साइन देंगे। ये देखें वाइट एंड ऑरेंज, ये भी प्लस हो गया। अब इसके ऑपोजिट डायरेक्शन में, ये इसके ऑपोजिट साइड में हम लोगों ने येलो एंड रेड फिक्स किया, एंड येलो एंड रेड फिक्स करने के बाद येलो एंड ऑरेंज फिक्स किया। तो गाइस आप यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारे पास प्रॉपरली प्लस के साइंस आ गए हुए हैं। ऑल अबाउट 6 एजेस, 6 एजेस पे हमारे पास कौन सा साइन आ गया हुआ है, प्लस का साइन बन गया हुआ है। तो ये प्लस का साइन बन गया हुआ है। अब रह गए हैं, अब बारी आ गई है कॉर्नर्स की। तो कॉर्नर्स हमें फिक्स करने के लिए कॉर्नर्स पे हमेशा होती हैं 3 कलर्स। कितने कलर्स होते हैं? 3 कलर्स होते हैं। अब हमें इस कॉर्नर को फिक्स करना था तो हमारे पास ग्रीन, ऑरेंज एंड येलो कलर होना चाहिए था। हमने वही कलर का कॉर्नर पकड़ा और यहाँ पर फिक्स कर दिया। अब ऑरेंज, वाइट एंड ग्रीन, ऑरेंज, वाइट एंड ग्रीन कलर का कॉर्नर पकड़ेंगे और उसको भी हम यहाँ पर फिक्स कर देंगे। तो गाइस इस तरह आप देख सकते हैं कि आपका रूबिक्स क्यूब बहुत ही अच्छे से सॉल्व हो जाएगा। वाइट, ऑरेंज एंड ब्लू कलर का, ये देखिए वाइट, ऑरेंज एंड ब्लू कलर का कॉर्नर पकड़ा और उसको भी हमने कर दिया फिक्स। ऑरेंज, ब्लू एंड येलो, ऑरेंज, ब्लू एंड येलो पकड़ा और उसको भी फिक्स कर दिया। तो गाइस ये हमारी ऑलमोस्ट 3 साइड्स जो हैं वो कवर हो गई हैं किस 4 रूबिक्स क्यूब से। अब हमने दूसरी उसकी ऑपोजिट साइड में जाएंगे और यहाँ पर हमने फिक्स कर लिया पहले रेड, ब्लू एंड वाइट, फिर रेड, ग्रीन एंड वाइट। वो रेड, ग्रीन एंड वाइट रूबिक्स क्यूब को हम फिक्स कर रहे हैं यहाँ पर कॉर्नर को। फिर ग्रीन, रेड एंड येलो, ग्रीन, रेड एंड येलो कॉर्नर को फिक्स करेंगे एंड रेड, येलो एंड ब्लू को फिक्स करने के बाद आप देखने जा रहे हैं क्या मैजिकल रूबिक्स क्यूब रेडी हुआ है। तो ये हमारा रूबिक्स क्यूब हो गया सॉल्व। वाओ! अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें, कमेंट्स करें। अल्लाह हाफिज़।